तो भैया आप होम थिएटर लेने के लिए आए हैं यहाँ पे? हाँ, हम थिएटर लेने के लिए। ये कैसा लगा आपको होम थिएटर? साउंड वगैरह सुने? हाँ, साउंड अच्छा लगा? बहुत अच्छा लगा। तो कहाँ से आए आप? टुकड़ू से। टुकड़ू से यहाँ पे आ गए। तो बाकी सब प्राइस वगैरह इसका कैसा लगा? प्राइस ठीक है। ठीक लगा? और इससे पहले भी कभी दुकान में आए थे क्या आप मेरे? नहीं नहीं, यही आए। नहीं, फर्स्ट टाइम आ रहा है दुकान है मेरा। नहीं नहीं, तीसरा बार है। तीसरा बार आ रहे हैं। चलिए बहुत बढ़िया। तो हम लोग का इंस्टाग्राम आईडी वगैरह फॉलो किए हैं तो ये लीजिए आपको गिफ्ट। और ऐसे दुकान में आके खरीदारी करते रहिए और गिफ्ट का लाभ उठाते रहिए। हाँ ठीक है। ठीक।